No more hiding, I will be shining like a butterfly. Cause the हाथ पीछे करो। Those voices strong and I know I believe. बस करो, चुप चुप। कॉफी है। ठीक है, हेल्दी है, कॉफी है। एक बच गया। तीसरा क्या है? मैं नहीं बताऊंगी। स्ट्रॉन्ग किसका और हो सकता है भाई? यहाँ तक भी सोच ली तू? क्या क्या मिक्स करके ये देती है? 0.1% आपका वो गलत हो गया। मेरे सामान से ही मेरा चैलेंज। कोई भी बार खाए खुशबू ये की है। आती है बहके। अब कौन सा चैलेंज करूं? और हार्ड करती हूँ थोड़ा सा। ये ले। आयो रे माँ। Every time I hurt, Maybe call. play another verse. I can be a food ही है ना? वैसे I don't know क्या है? फिर हमारा वॉइस कैसा है? मैं बिल्कुल रिस्क नहीं लूंगी। स्मेल करवा। अरे रुको, कितना इजी है, कितना इजी है, सीरियसली? कितना इजी है। मेरा फेविकॉल उठा के लाइए। आयो रे माँ। मेरे को लगा था ये फ्रूट्स का था। मुझे लगा ये हार्ड होगा। मेरे को पता था इसका स्मेलिंग इतना हार्ड है। मैं तो बचपन से ही ग्लू यूज करते रह रही हूँ, तो मेरे को पता ही नहीं चलेगा। अच्छा। मैं इसको इजी चीजें दे रही हूँ। मुझे लगा ये थोड़ा हार्ड होगा और बता नहीं पाएगी, बट ये तो इजीली बता दे। अब कौन सा ये देगी चैलेंज? मेरा तो टफ कर देती है। सही पकड़े हैं। चलो थोड़ा सा वो मदद चाहिए मेरे को मम्मी से। इसे करने में तो मदद चाहिए ना। माँ, मम्मा, मम्मा, हाँ, इधर आ, मदद चाहिए आपकी। चल काट इसे। ये है क्या? मैं क्यों बताऊँ? अरे ये तो प्याज लग रहा है भाई। नहीं, प्याज नहीं है ये। मैं आंख बंद करके काट रही हूँ प्याज, क्योंकि मेरी प्रैक्टिस है। लेकिन आप लोग आंख बंद करके मत काटिएगा, हाथ कट सकता है। कैसे काटूं? काटना पहले ऊपर वाला निकालना। अच्छा ये मेन है, ठीक है। ऐसे? हाँ रख दूं? हाँ, अब जा। हो गया? हाँ जा। मुझे पहुंचा तो दो। अच्छा छोड़ो, मैं धीरे धीरे करके चल जाऊंगी। ठीक है, तो मेरे को बस यही पार्ट चाहिए था, ताकि मैं परफ्यूम डाल दूं मम्मा का। तो मैं लेने चली, तो मैं मम्मा का परफ्यूम ले आई। मम्मा तो सुन नहीं है, ये मम्मा का ब्रांड न्यू परफ्यूम है, तो मैं डालूंगी। अगर मम्मा देख ली तो बहुत ही डांटेगी, इसलिए मैंने छुप के लाई है। तू वेरी चालाक ब्रो। हाँ, बहुत चालाक, चालाक ब्रो, चालाक। वो लेटर प्रोसेस देखिए, इसे ये खोल इसे। आई ओ खुल गया। दैट वाज इजी। हमने इसके ऊपर बस दो ही डाल के तो देखो पूरा लगा देती हूँ मैं। ले आग में लग गया। अब चलो मम्मा को देने चलते हैं। चलो सिगरेट चल ले। इतना इजी है। मेरा परफ्यूम है। टोटल कितने आइटम्स है? 2। हाँ ओके चलो, उलट पलट के स्मेल करवाऊं ना? एक ही साइड से करवाओगे? एक ही साइड से ही। परफ्यूम का ज्यादा स्मेल है भाई, बट अच्छा लग रहा है। ओ ये नाक तो मत बंद कर, कम से कम स्मेल तो आने दो। मुंह पास क्यों ले जा रहे हो? नाक के पास रखो ना। क्या है? थोड़ा सा यहाँ पे रखो, ऐसे। हाथ इधर है, इधर है। मैडम ने चिन हटा। उनको भी तो स्मेल करवा। रुक जाइए नीचे। ये कॉफी का स्मेल क्यों आ रहा है? 2 चीजें स्मेल आ रही हैं, बट मिक्स हो गया ना तो परफ्यूम का ज्यादा स्मेल है। प्याज भी स्मेल आ रहा है रे। 2 चीज डाली हो ना? हाँ, और प्याज है, प्याज और परफ्यूम। प्याज और परफ्यूम। वेल मम्मा, आपका गलत है। क्या है?
खोल। मैंने इसके अंदर परफ्यूम डाला है। नहीं, चीटिंग करती है। नहीं, वो था। मैं फिर से सुन के बता देती हूँ कि मैं कौन खा सा था। ये था, ये नहीं था। इसमें आपको कॉफी स्मेल आता है। अच्छा अच्छा, इसने मिक्स किया था ना कॉफी को। ये खा लो। मत खाओ, परफ्यूम है। मतलब मेरा 3 में से 3 करेक्ट हो गया। नहीं, अभी एक बच्चा है। एक और बचा हुआ है। अब आनवी की बारी। मीन। कौन सा चैलेंज लाऊं इसके लिए मैं? रुक सोचने जा। दो, मेरे बिना सोचना। मैं लेके आती हूँ चैलेंज। मैं आनवी की ही चीजें स्मेल करवाऊंगी। साहेबा, दिल ना किराए ना, थोड़ा तो संभालो ना, नाजुक है ये टूट जाता है। साहेबा, नींदे बिंदे आए ना, रात कटी जाए ना, तेरा ही ख्याल रहना। बस रहन आता है, पता है क्या? क्या? क्या है? बेटा सुन, रुक ना। सुनगा? नहीं नहीं, इसको तो बंद करूंगी ना। इजी है आपका लिप बाम। ये फंस गया। सही है। फाइनल है ना? हाँ एक बार और कर लो। हाँ, लिप बाम है आपका। 100% श्योर? रुक जा। 100% श्योर? यस। इसमें हार गई। योर आंसर क्या इज था? रॉन्ग। ये क्या है? मेरा लिटल है। मैंने बोला था इसी का चीजें दूंगी मैं। तो मतलब आनवी का 2 कट गया। चलो लास्ट मेरी टर्न। हाँ, तो लास्ट वाला थोड़ा इजी कर दो। अब मेरा लेवल 4 है। इसमें जीत पाऊंगी? ना। ट्राई करती हूँ। थोड़ा इजी दोगी ना? मैंने इतना दिमाग लगाकर मिलाया है, इजी क्यों रखूंगी मैं? तू समझा? हाँ। ये मम्मा का लास्ट चैलेंज है और मैं हर में जीत के रहूंगी, तो ये और लेवल अप हो जाएगा, मतलब और ज्यादा हार्ड। तो मैं विनेगर प्लस हम क्या कहते हैं, कॉफी प्लस अचार का मसाला और हार्ड। विनेगर सबसे मोस्ट प्रीमियम। तो ये है हमारा तो ये है हमारा तो एक चीज बोली, ये अचार। फाइनल तो मैं थोड़ा सा इसका मसाला लूंगी मैं। अब ये हो गया। अब देख लो क्या है रिजल्ट। अब चलो मिक्स करते हैं। टोटल सामान है आपका इसमें 4। हाँ? हाँ, कहाँ से तुम दिमाग लगा के बनाती हो भाई? वेट गूगल। तो मैं टच कर सकती हूँ? ना, अगर टच करने दूंगी तो आप जीत ही जाएगी ना। बात तो सही है। और वैसे भी ये पेस्ट ही है। अगर आपको टच करना ही था तो मैंने इतना दिमाग से क्यों फिर सब चीज ऐसे किया, एकदम ध्यान से आपके लिए। ये इजी है आपके लिए। इजी है तो मतलब हार्ड है? आनवी का इजी मतलब हार्ड? नहीं, आपका इजी है यार। वो पहला वाला जो नहीं था वैसा ही है। अच्छा, उसमें 3 आइटम थे। ये कौन सा स्मेल है भाई? इतना चीजें स्मेल कर चुकी हूँ ना कि अब नाक भी बंद हो गया। पहले कॉफी लेके आओ। नोज को रीसेट करते हैं वो ना। कॉफी अब थोड़ा अच्छा लग रहा है, स्मेल आ रही है। मतलब मिक्स स्मेल हो गया था ना, समझ नहीं आ रहा था क्या स्मेल है भी कि नहीं। एक चीज का स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रहा है। कुछ मसाले जैसा।
अचार अचार, किसका? उसका मसाला, किसी चीज का भी अचार। करेक्ट है। आप भी वो पकड़। अच्छा पकड़ूं? हाँ अब पकड़। ठीक है। सूंघ। यार दिखनी ठीक। अचार का स्मेल है बट इसमें अजवाइन का ज्यादा स्मेल आ रहा है। मतलब ऊपर से अजवाइन डाली है क्या? अजवाइन? छोटा छोटा सा जो कुछ डालिए, छोटा छोटा सा। हाँ हाँ मतलब अजवाइन डाला गया है। और कॉफी है। सही है। 3 और चौथा कर। अच्छा मैं एक हिंट दे दूं? क्या? हिंट दो। लास्ट वाला पानी पानी जैसा होता है। जूस वगैरह तो नहीं है? पता नहीं। पता नहीं। इतना हिंट थोड़ी ना दूंगी मैं। किस चीज में यूज होता है बताओ ना। चाइनीज, वो क्या कहते हैं, चाइनीज नूडल्स उसमें। नूडल्स वगैरह में? नूडल्स में कौन सा यूज होता है? क्या बोली? और क्या बोली थी? और ये किस पानी टाइम? पानी जैसा होता है। अच्छा पकड़ लिए। क्या? विनेगर। पूरा बोल। कॉफी। सही है। अचार। सही है। और तीसरा वो छोटा छोटा क्या बोलते थे? अजवाइन। हाँ हाँ अरे अजवाइन। यार। अजवाइन का स्ट्रॉन्ग आ रहा था भाई, है ना। करेक्ट। मसाले में भी डाला जाता है लेकिन इसमें ज्यादा स्ट्रॉन्ग आ रहा था तो मैंने और? बोल दिया। और लास्ट में विनेगर। 4 चीजें। 4 ही है ना? नहीं तो 5 है। अब 5 चीजें। हाँ मैंने एक और डाला था। 4 और चीजें, क्या है? 5वां ये चीज क्या है? क्या है? अमरूद। गुआवा करेक्ट है। अमरूद भी डाला? नहीं। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। बस 4 ही है और वो सब करेक्ट है जो आपने मतलब बोला। मेरा करेक्ट हो गया? हाँ सच्ची? अरे भाई साहब। ये सब करेक्ट हो गया। आप चीटिंग की। आयो रे माँ। खुला हुआ था नीचे में। नहीं। हाँ अच्छा पता थोड़ी ना चलेगा, दिख ही नहीं रहा है बहुत मुझे। पता चलेगा। मुझे दिख ही नहीं रहा है बेटा, है ना। वैसे भी कान बहुत पेन कर रहा था। इसमें मिक्सअप कुछ दिख रहा है? कुछ भी नहीं दिख रहा है। और ये वाला पेस्ट में तो ये मेहंदी जैसा ही लग रहा है। और ये पेस्ट में क्या दिख रहा है? कुछ दिख रहा है? इंसान स्मेल से ही पता कर पाएगा। और जो चीजें भी डाली वो देखो, चीजें मेहंदी जैसा है ना। दोनों हार्ड चीजें हैं, है ना। तो दोनों का स्ट्रॉन्ग स्मेल है। देखो इसमें अजवाइन ज्यादा डाले हुए, अदरवाइज मैं नहीं बोलती अजवाइन है, क्योंकि मसाले में भी अजवाइन डाला जाता है। अब चलो हो गया। मतलब मेरा टोटल करेक्ट हो गया। 4 आउट ऑफ 4। 4 आउट ऑफ 4। और आन्वी का 3 आउट ऑफ मतलब 3:3 बोल सकते, क्योंकि एक अगर हिंट नहीं देती तो मैं विनेगर नहीं पहचान पाती। और मैंने अजवाइन भी बोला था। अजवाइन कब बोला था? अरे जब वो बोल रही थी अचार, वो मैंने स्टार्टिंग में तो अजवाइन बोल दिया था ना, लास्ट में मतलब। लेकिन फिर आपको याद नहीं आया था ना। ये कोई भी पॉइंट निकाल के ना मुझे गलत ठहरा ही देगी। बट चलो इसमें विनर कौन है तुम ही बताओ। मैं, क्यों? क्योंकि मैंने विनेगर बोला। तो चैलेंज तुम्हारा था कि मेरा था? वो चैलेंज मेरा। गेस करने वाला। मेरा। अच्छा इसको गेस करना था। इसने अपना चॉकलेट तक नहीं बोला। बताओ। लिप बाम बोल रही थी। तो लिप बाम जैसे ही तो टेस्ट था ना। तो इसमें विनर ऑफ कोर्स मैं मैं हूँ। मैं हूँ। मैं हूँ। इसको जाने दो। आई होप आप वीडियोस देख के एंजॉय किए होंगे। और इसका लेवल तो ऑफ कोर्स इजी था। मेरा आप गेस कर सकते हो किस लेवल का इसने मिलाया था, मिक्स किया था भाई। एक चीजें थी कि इसने सब चीजें हार्ड हार्ड मिक्स की, जो स्मेल आ रहा था, इस वजह से मैं जीत गई। लेकिन जो ये अनियन वाला हुआ था इसमें आप गुस्सा थोड़ी ना है ना। ओए मेरा परफ्यूम यूज की है। और वो भी नया। नया वाला। तुमको भी वीडियो बंद होने के बाद
वीडियोस अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। मेरे भी नई एंडिंग स्टार्ट कर दी, लेकिन इसके बाद भागना पड़ेगा। चल, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो हमें लाइक कीजिए। नहीं, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को शेयर भी कीजिए और कमेंट भी कीजिए। यस, कमेंट भी इम्पोर्टेंट है ना। हाँ, हमारे लिए कमेंट बहुत जरूरी है भाई। वीडियोस हम दोनों का लेवल का है, मेरे लेवल का अलग है, बच्चों का लेवल का अलग है। तो ये वीडियोस हम मेरे लिए तो टफ है ना, क्योंकि मुझे 2 जनरेशन को फेस करना पड़ता है। तो चलो, आप अच्छे रहो, सही सलामत रहो, है ना। आपका दिन अच्छा जाए। वीडियो यस, खत्म हो गया। भागो। अभी पकड़ती हूँ। चलो बाय।